Hello friends, today is 17th May 2021 और आज है एक नया मोटो ब्लॉगिंग। अरुण भाई साहब के यहाँ पे फ्लावर्स लेके फिर उनके वहाँ पे जाके ब्लॉग करूंगा, उनसे छोटा सा एक इंटरव्यू लेंगे उनका। भाई कौन जय हनुमान जी का नाम लेके स्टार्ट देते और जब तक मैं बाइक चला रहा हूँ तब तक आप म्यूजिक एंजॉय करो पूरा रोड पे। ओके लेट्स स्टार्ट। तो फाइनली अब पहुंच गए अरुण भाई साहब की शॉप में। ये रहा इनका फ्लावर का शॉप। तो चलो अब इनसे बात करते हैं और इनका इंटरव्यू लेते हैं। ओके हेलो फ्रेंड्स, टुडे इज 17th May 2021 और आज है एक नया मोटो ब्लॉगिंग। हाँ जी, बहुत दिनों से मतलब लगभग महीना हो गया जब से कोरोना स्टार्ट हुआ है, तब से मैं तो क्या कोई भी जो रेगुलर मोटो ब्लॉगर है, मैं तो मोटो ब्लॉगिंग मैंने रिसेंटली स्टार्ट किया है, जो बहुत सालों से लगातार मोटो ब्लॉगिंग करते आ रहे हैं। मेरे चैनल में तो आपको वैरायटी मिलेगी, सिर्फ मोटो ब्लॉगिंग नहीं है, सब कुछ है। फूड ब्लॉग है, मोटो ब्लॉग के साथ ट्रैवल ब्लॉग है, एंटरटेनमेंट है, इंफॉर्मेशन है, और साथ में मोटो ब्लॉगिंग जो मैंने रिसेंटली स्टार्ट किया एक्शन कैमरा लेने के बाद, ये वाला एक्शन कैमरा लेने के बाद। तो इतना रीजन में खुद भी मैं देख रहा हूँ, बाकी जितने भी यूट्यूबर्स हैं, स्पेशली मोटो ब्लॉगर्स, वो भी बेचारे बैठे हुए हैं, कुछ कर नहीं पा रहे, क्या करेंगे। मगर मैंने देखा उन लोगों को कि वो आसपास यहाँ वहाँ छोटी छोटी शॉर्ट राइड में जाके लेके आ रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी उनकी तरह कर लेता हूँ, जो घर के काम जैसे वो लोग कर रहे हैं। तो मैं भी अभी जा रहा हूँ घर का सामान लेने के लिए। आज सोमवार है और अभी बज रहा है, ये देखो 8:30 हो गया, 8:30 AM हो रहा है। तो अभी पहले एक फ्लावर वाले मतलब फूल वाले हैं, उनके वहाँ पे सब मिलता है, सिर्फ फूल की दुकान नहीं है, रोड साइड में है उनकी शॉप। ऐसे गीता मंदिर कहते हैं उसको, गीता मंदिर के ठीक ऑपोजिट में उनके वहाँ पे हवन सामग्री, धूप, दिया, गंगा जल, मतलब जो भी पूजा पाठ का सामान होता है वो सब मिल जाता है। तो पहले उनके वहां पे जाऊंगा, उनके दुकान से सामान लूंगा, और वो अरुण भाई साहब है, वो खुद बोलेंगे वीडियो में कि वो उनके पास क्या क्या अवेलेबल है और किस तरह की वैरायटी है। मेरे साथ तो वो जानते हैं, तो वो बाकी आपको बताएंगे। तो मैंने सोचा क्यों ना जब जा ही रहा हूँ सामान लेने के लिए घर का, तो इसी बहाने एक शॉर्ट मोटो ब्लॉगिंग भी कर लेता हूँ। तो ये मैंने अपना सारा सामान तैयार कर लिया, शूज, ड्रेस, सनग्लास। ये बहुत दिनों बाद एक्शन कैमरा को चार्ज किया और अभी 8:30 AM हो रहा है। तो अभी ड्रेस पहनते हैं और मोटो ब्लॉगिंग के लिए स्टार्ट करते हैं। ओके लेट्स गो। तो फाइनली आज 17th May 2021 और आज जैसा थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, मेरे चैनल में एक्शन कैमरा के थ्रू मींस राजीव द ऑसम रूट, मेरे चैनल पे लगभग 1 महीने बाद मोटो ब्लॉगिंग होने जा रही है। तो अभी सब तैयार हो गया, एक्शन कैमरा रेडी है, सनग्लासेस रेडी है, ड्रेस कंप्लीट है, और 2 चीज एडम बेनिफिट। पहला तो सबसे जरूरी, क्योंकि मोटो ब्लॉगिंग में हेलमेट होना चाहिए, सिक्योरिटी है, शॉर्ट राइड के लिए खासकर, और बाकी हैंड सैनिटाइजर और ये मास्क, जो कि सबसे ज्यादा आज के डेट में कोरोना के टाइम पे सबसे ज्यादा जरूरी है। तो अभी जाता हूँ अरुण भाई साहब के यहाँ पे फ्लावर्स लेके, फिर उनके वहां पे जाके ब्लॉग करूंगा, उनसे छोटा सा एक इंटरव्यू लेंगे उनका। वो खुद बताएंगे अपने बारे में और क्या क्या अवेलेबल है उनके शॉप में। तो चलो चलते हैं और बाकी की वीडियो एक्शन कैमरा के थ्रू बाइक से बनेगी। और जब मैं बाइक चला रहा हूँ तब आप जैसे हमेशा म्यूजिक देता हूँ, एक से बढ़कर एक म्यूजिक आप लोगों के लिए खासकर, वो मैं बैकग्राउंड में ऐड कर दूंगा जब तक कि मैं अपना बाइक चला। तो चलो चलते हैं और
स्टार्ट करते हैं जय हनुमान जी का नाम लेके। तो ओके, लेट्स स्टार्ट द राइड। तो फाइनली अब 17 मई 2021 यानी कि मंडे का दिन, जैसा बताया था अरुण भैया के यहाँ पे थोड़ी देर पहले। तो अब चलो चलते हैं। ये किया बाइक ऑन, जय हनुमान जी का नाम लेके स्टार्ट देते हैं, और जब तक मैं बाइक चला रहा हूँ तब तक आप म्यूज़िक एंजॉय करो पूरा रोड पे। ओके, लेट्स स्टार्ट। पहुंच गए अरुण भाई साहब की शॉप में। ये रहा इनका फ्लावर का शॉप। तो चलो अब इनसे बात करते हैं और इनका इंटरव्यू लेते हैं। ओके, मैं पहुंच गया उनके यहाँ पे। अब बाकी इनसे बात करते हैं। ये अरुण भैया और भैया की वाइफ बैठी, बाकी इनसे बात करते हैं। रीना, और ये है अरुण भैया, और ये है इनकी फ्लावर की शॉप। जो हमारे पास सारे चीज मिलते हैं। पूजा पाठ का रोली मोली धूप अगरबत्ती और फूल माला हवन सामग्री सारी चीजें मिलती हैं हमारे पास। लकड़ी छोड़ के जितने पूजा पाठ का सारा सामान मिलता है। आप जो भी लेना चाहें आप ले सकते हैं।
और ये गीता मंदिर के ऑपोजिट में ये कौन सा एरिया पड़ता है? ये जनकपुरी C2 ब्लॉक ये पड़ता है। हमारे पास सारे चीज उपलब्ध है, आपको कोई चीज लेना चाहे जितने भी लोग हमारे यहाँ पे आसपास रहते हैं जनकपुरी में, चाहे वो C3 हो, C4 हो, A5B हो, ये नाम क्या है इसका, वीरेंद्र नगर हो, A4C, A2, A3, A1, सब लोग जो लोग घर पे पूजा पाठ करते हैं वो सब अपने यहाँ से, ये देखो ये रखा हुआ है नारियल वगैरह, फूल वगैरह। और अभी तो थोड़ा लॉकडाउन चल रहा है इसलिए सामान कम मिल रहा है, मगर फिर भी जो अभी है अवेलेबल सब मिल जाता है। धूप बत्ती, दिए वगैरह, तेल, गंगा जल सब मिल जाता है। चलो, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय चैनल। माय चैनल नेम इज राजीव द ऑसम।